गाइस मेरा अकाउंट में पैसा भी नहीं है पर भी दीदी जो उसको बैलेंस डाल दो बोल के 300 रुपया दिया हुआ है, उसका बैलेंस ख़त्म हो गया हल्के। सो मैं ये 300 रुपया रख लेती हूँ और दीदी को मैं बैलेंस बढ़ा दूँगी। और बाद में दीदी जो हमको 50 रुपया देगा बोला है। 350 का बढ़ाना है ना दीदी? 350 का। 350 का बढ़ाना है बोल रहे हैं ये दीदी है। सो हम लोग का बोनी दीदी है। सो मैं अभी उसको रिचार्ज कर दूँगी। रिचार्ज करने के बाद में मैं रेडी होके मैं फिर से अपनी भाभी की दुकान की ओर जाऊँगी। जाने के बाद उधर थोड़ा बैठेगा, इसके बाद में बैठेगा, इसका बाद में क्या करेगा देखिएगा, वो हमें ही देखिएगा क्या करना है ना। सो मैं दिखाऊंगी क्या क्या करना है। सब बने रहना मेरा वीडियो पर। सो फाइनली गाइस हम रेडी हो गया। ये है मेरा इसका आउटफिट, ऐसे दिखेगा। सूट पहना है, ये पहना है, अच्छा लग रहा है कि नहीं पता नहीं। अच्छा लगो ना लगो इट्स ओके, कोई नहीं, बस हो गया रेडी। ये रहा और मेरा रूम चेंज हो गया, ऊपर से नीचे आ गया। सो ये रहा मेरा इसका आउटफिट। सो मैंने क्रीम वगैरह लगा लिया, अभी लिप बाम लगाना बाकी है। लिप बाम लगाने के बाद जाएगा। सो बने रहना मेरे वीडियो पर। फाइनली हम दुकान में पहुंच गया और ये है मेरा साथी। उस दिन से बोरिंग से अकेला बैठता है और यहाँ में अकेला बैठने से बोरिंग होता ही है। और कस्टमर लोग भी आया हुआ है, दिखाऊंगी मैं। मेरा आज का आउटफिट सो गाइस मेरा पिगी बैंक आ गया। हम जो मीशो से ऑर्डर किया था। सो इनबॉक्स करके दिखाएगा कैसा है, दिखे हम भी देखेगा। वीडियो में दिखा था बहुत अच्छा से आ रहा था ना, बहुत अच्छा से मीन्स दिखा रहा था, मीन्स प्रमोशन करने वाला जो बहुत अच्छे से कर रहा था। सो हम भी ऑर्डर कर लिया क्योंकि हमको भी एक पिगी बैंक चाहिए था इसके लिए। सो हम ऑर्डर कर लिया। सो इनबॉक्स करेगा, लेट्स गो। इनबॉक्स करता है, कितना अच्छा है क्योंकि मीशो में बहुत कम से मिल रहा था, बाकी ऐप में तो पता नहीं हमको क्योंकि हम दूसरा ऐप से इतना तो वो नहीं करता है। सो फाइनली खोल गया। ये रहा मेरा पिगी बैंक। ऐसे ही आया है जैसे वीडियो में एग्जैक्ट दिखाया है ना, ऐसे ही आया। ये नंबर्स लोग उधर में बोल रहा था कि यहाँ में 1 लाख का वो ये क्या होता है पैसा जमा कर सकता है। सो यहाँ में जैसे कि 200 डालेगा ना, ये 200 डालेगा तो ये 200 को पेन से ही क्रॉस कर देना है, तो पूरा यहाँ तक कंप्लीट करना है, तब जाके 1 लाख होगा। तो आज से हम स्टार्ट करेगा क्योंकि ऑलरेडी हम यहाँ में डालेगा हल्के ऑलरेडी जमा पूंजी करके रखा हुआ है। तो बाद में जब ये 1 लाख हो जाएगा तब आप लोग को और एक बार मैं दिखाऊंगी। तो अच्छे से इनबॉक्स करेगा, हो जाएगा कैसे कैसे है वैसे देखेगा। तो ये ऐसा है, सिर्फ 1 टाइम है क्या, किसी नहीं है। ओह ये सिर्फ 1 टाइम है, एक बार खोल दिया मीन्स डायरेक्ट ख़त्म, ऐसे वाला है। सो बहुत अच्छा है, किसी भी नहीं है और बहुत अच्छे से बनाया है। छोड़ भी नहीं कर संभाल के रखना पड़ेगा लेकिन इसको कोई उठा के ले गया मीन्स मेरा जमा पूंजी करने वाला पैसा जो ख़त्म हो जाएगा, इसलिए सो इसको अच्छे से रखना पड़ेगा छुपा के ना, ट्रॉली के अंदर घुसा के रखेगा हम। और यहाँ में ऐसे है, यहाँ में राउंड करके 100 रुपीज़ डाल सकते हैं और यहाँ में 500 रुपये से डाल सकता है। सो हम आज से ही स्टार्ट कर देगा क्योंकि हम जो इसको क्यों ऑर्डर किया है बोलने से, हम जो मेरा एक बिज़नेस है वो बिज़नेस का जितना भी ये केस आएगा उसको हम इधर में डालेगा के, मीन्स वही एक बिज़नेस नहीं, जितना भी हम कुछ ऐसे छोटा मोटा करेगा वहाँ का जितना भी केस में आएगा केस वाला को हम इधर में डालेगा के, इसको हम ऑर्डर किया है। सो आप लोग को भी ये इसको देखकर अच्छा लगा है तो आप लोग भी ऑर्डर कर सकता है। मीशो में मिलेगा और अलग ऐप्स में भी मिलेगा। तो हमको ये कम में प्राइस में मिला था, ऑफर भी था, सब बहुत अच्छा लगा। गाइस हम आज से ही स्टार्ट कर देगा। मेरा जो बिजनेस का उधर से हमको पैसा मिला है।
सो 1000 मिला है। सो हम उसको आज से ही यहाँ में डाल के रखेगा और हम आज का डेट को ही ये बॉक्स में साइड में लिख के रखेगा, क्योंकि आज से लेके कब तक 1 ईयर्स होगा ना। आज क्या है February 25 है। सो नेक्स्ट February 25 में 1 ईयर्स हो जाएगा। 1 ईयर्स होगा तब हम इसको खोलेगा, तब फिर इनबॉक्स करके दिखाएगा इतना एग्जैक्ट 1 लाख आया है कि नहीं आया है, उसको हम आप लोग को दिखाएगा। सो हम आदि डालेगा, पॉकेट से निकलेगा टेन। ये देखो 1000, ये 1000 को अभी हम इधर डालेगा। ये बड़ा अलग से डालेगा हम, डायरेक्ट इसको 500 करके डालेगा। 500 घुस गया। सो घुस गया। यहाँ में अभी 1000 है। सो हम यहाँ में 1000 कहाँ में है, यहाँ में। और ये 500 दो को हम काटेगा, ये 500 और ये 500 को काटेगा, क्योंकि यहाँ में 1000 नहीं लिखा हुआ है, इसलिए हम 500 दो को काट देगा। पेन से जैसा होगा क्या ना, हम पेन से ट्राई करेगा। रेड वाला पेन से, पेन से नहीं हो रहे, मार्कर से होगा क्या? ओ हो गया ASMR। अभी हम मालूम चलेगा कि यहाँ में 1000 है, क्योंकि ये जितना ऐसे कट के जाएगा ना, तब पता चलेगा कि मेरा 1 लाख हुआ है कि नहीं। जब हो जाएगा तब आप लोग को हम दिखाएगा। और इसको हम 1 लाख जमा पूंजी करके हम इधर से भी कुछ करेगा, सोचेगा क्या करेगा, उसको भी बाद में हम बता देगा। सो अच्छा, बहुत खुश है, एक पिगी बैंक मिला है अच्छा वाला। सो बने रहना मेरा वीडियो पर। तो गाइस, हम भी पिगी बैंक एक ऑर्डर किया है, आप लोग को मैंने दिखाया है। सो उसको देखकर मेरा दोस्त भी ऑर्डर कर दो बोला है। हम दोनों अभी कंपटीशन करेगा लेने के बाद कौन किसका जल्दी होता है, किसका सबसे आगे बढ़ेगा। तो देखता है, इसके लिए भी हम अभी ऑर्डर कर देगा मीशो से। आप लोग को भी अगर चाहिए तो आप लोग मीशो से ऑर्डर कर लीजिएगा, ठीक है। सो फाइनली गाइस, दिन भर बैठ के बहुत कुछ खाने मन हो गया, तो ये लेकर आए है। खा के देखता हूँ जाल है ना क्या है, इसके बाद बताएंगे। ये जाल होने से या में जलेबी है। इसको खा लेगा। इसका टेक्निक जाल होने से इसको खाने के लिए लेकर आए। एडवांस है सब कुछ। सो दिन भर हम दोनों ऐसे नहीं बैठे हैं, हम दोनों काम किया है। क्या क्या काम किया है आप लोग को मैं बताऊंगी। ये है चूरनी, ऑर्डर है, तो हम दोनों इसको पूरा सफ़ा किया है, क्योंकि ये एम्ब्रॉयडरी किया वाला है। सो इसको हम दोनों पूरा दिन में सफ़ा किया है। इसके बाद में इसको अभी सिलाने के लिए दे देगा टेलर मास्टर को। इसके बाद बन जाने के बाद में डिलीवरी कर देगा, कॉल कर देगा। और ये 3D में ये रेंट ड्रेस भी मिलता है। सेट में 500 है, अगर सिंगल लेगा तो हम लोग 300 लास्ट कर देगा। इफ़ अगर आप लोग को नीडेड है तो आप लोग कांटेक्ट कीजिए मेरा नंबर पर 8413064602, अगर आप लोग को चाहिए तो रेंट ड्रेस में। और आप लोग को लोकेशन पता नहीं है तो लोकेशन जो है ट्यूसडे मार्केट का सामने में है 3D फैशन सेंटर, और उसके सामने में फूड सेल भी है। और इसके बाद में ये जो पुराना पुलिस चेक गेट के सामने है, डायरेक्ट मेन रोड के सामने में है। और आप लोग को अगर कुछ चाहिए होने से आके आप लोग ले सकता है। अगर आप लोग कुछ ऑर्डर भी करेगा बोलने से आप लोग आके कर सकता है, हम लोग बना देगा। सो यहाँ में बनता है, सो बना देगा। सो अभी इसको खाएगा, इसको खाने के बाद में थोड़ी देर बाद सूप बंद करने के बाद थोड़ा सा न्यूकुम देखने जाएगा। इसके बाद दिखाऊंगी कि मैं उधर में क्या क्या देखेगा। जस्ट ऐसे स्टॉल थोड़ा सा ऐसे विजिट करेगा। इसके बाद में हम डांस होगा तो 1-2 डांस देखकर आ जाएगा। तो मुझे इतना लेट तक भी वो नहीं करना है, क्योंकि मैं लड़की हूँ ना, इसके लिए लड़का होने से अलग बात था। लड़की हूँ इसके लिए मैं जल्दी आ जाऊँगी। सो बने रहना मेरा वीडियो पर। सो हेलो गाइस,
सो अभी हम लोग दुकान बंद करके थोड़ा सा न्योकुम देखने जाएगा। हम जाएगा और तकची जाएगा। हम दोनों जाएगा न्योकुम देखने के लिए। सो ग्राउंड में पहुंच के दिखाऊंगी क्या क्या हो रहा है और क्या क्या है। सो तब तक मेरा वीडियो पर बने रहना। गलती हो रहा है 17। गाइस हम लोग दुकान बंद कर लिया है, देख सकता है। अभी हम लोग यहाँ से निकलेगा न्योकुम ग्राउंड की ओर और अंधेरा हो चुका है और मार्केट भी बंद नहीं हुआ है, अभी तक चल रहा है। इसके मार्केट है उधर में। सो शटर भी बंद कर लिया। मिलते हैं सीधा न्योकुम ग्राउंड में। आईना को पहुंचा दिया, छोड़ दिया है। गुड नाइट। अभी तक अच्छी हम दोनों न्योकुम ग्राउंड की ओर जाएगा और बहुत ही ट्रैफिक है, दिखता है अभी पार्किंग प्लेस मिलेगा कि नहीं। गाइस डायरेक्ट गाड़ी का पार्किंग ही नहीं है यहाँ में, पूरा बढ़ती है इस साइड भी और उस साइड में भी पूरा गाड़ी बढ़ती है। ये नीचे साइड में भी है, बहुत बढ़ती है, डायरेक्ट पार्किंग ही नहीं है। अभी हम लोग यहाँ से पैदल जाना पड़ेगा वो नीचे तक। भैया का बाइक को भी वो ऊपर में पार्किंग करके आया है, भैया जो ऊपर में पार्किंग करके आए हैं। शाम दोनों अभी जाएगा, दिखाएगा ग्राउंड में पहुँच के दिखाएगा। देख सकता है इतना पूरा गाड़ी बढ़ती और उस साइड में भी डायरेक्ट बढ़ती है पूरा। आज लास्ट नाइट है इसके लिए शायद। ये है गेट न्योकुम का सबसे एंट्री पॉइंट। गेट सुंदर से बनाया गया है। फाइनली घुस गया। पूरा दोनों साइड ही स्टॉल है। अभी मेन प्रोग्राम का उधर जाएगा, क्या चल रहा है देखिएगा। इतना अंधेरा है और इतना सारा आदमी है। लाइट डाल देना है ना। वही आया फोटो गैलरी, इतना सारा आदमी है। अभी किसने मिलेगा कि नहीं, भैया हम दोनों जो जा रहे हैं, ट्राई करेगा। फोटो गैलरी, इतना सारा आदमी है। ली जने तेने करके एक फ़ोटो तो ले लिया। तक खींच दिया, अभी इतना अंधेरा से। चलो जाएगा तक सो अभी यहाँ से निकल जाएगा। सो देखने जाएगा फिर से। बहुत ही ज़्यादा आदमी है, सो इसलिए अच्छे से सेटिस्फाई नहीं कीजिए। गाइस यहाँ में स्टॉल लुक है, बहुत सारा है। यहाँ में क्या है, सुतम अरुम फूड स्टॉल है। देखो इतना प्यारा प्यारा है, क्यूट हैंडमेड कोचित से बनाया वाला है, सुंदर। और ये बैग लुक देखो। यहाँ में है पूरा स्टॉल, लोकल सामान लोग है। और यहाँ में है हम, ये है पटा, नीचे से हम लोग इसको पटा बोलता है। इसके बाद ये है पुडुंग, सुंदर लग रहा है और बहुत ही सारा है। ये इसको जो है ना, ये इसमें डालता है, इसमें। ये है लोकल ऑर्नामेंट्स, यहाँ में भी है, बहुत सारा है। बहुत ज़्यादा है लोकल ऑर्नामेंट्स, बहुत अलग क्या नाम मालूम नहीं। इतना क्यूट ड्रेस बच्चा का है, फैशन शो करने के लिए अच्छा होगा ये। बहुत प्यारा है, ये भी है। गोइंग बैक होम नहीं जाएगा, रोनो वाला में जाएगा, देखने जाएगा। इतना भीड़ है। टाटा बाय बाय न्यू दिल्ली न्योकुम ग्राउंड। अभी रोनो में जाएगा और इतना भीड़ है और बहुत डर है, देख सकता है आप सब। इतना क्राउडेड, इतना सारा गाड़ी। गाइस अभी हम दोनों रोनो में जाएगा, तक अच्छी चलाएगा अभी, तक अच्छी चलाएगा। आया वो बीजी जाएगा, हो जाएगा। अभी तक अच्छी जाएगा, रोनो में थोड़ा सा देख कर आएगा, उसका बाइक को यहाँ में रख के जाएगा। तो अभी हम दोनों एक साथ में जाएगा। आगे अलग से गया था, अभी साथ में जाएगा। सो रोनो में क्या क्या हो रहा है उसको हम आपको कैप्चर करके दिखाएगा। न्यू दिल्ली में जो था वो बहुत ही भीड़ था और दिखाई भी नहीं दे रहा था और बहुत दूर में हम खड़ा किया था, तो उसमें ही इतना आदमी को छोटा करके दिखाई दे रहा था ना, इस कारण से हम वीडियो नहीं बना पाए। वहाँ पे पैसेंट शो चल रहा था। सो
गाइस रोनो ग्राउंड पहुंचने वाला है। ये है गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल दोईमुख, ये है। तो जस्ट थोड़ा सा आगे में है, आप लोगों को दिखाऊंगी। गाइस यहाँ में भी गाड़ी अंदर में पार्किंग है ना नहीं पता नहीं, अभी हम लोग देखिएगा पार्किंग है ना नहीं। तो ये है गेट, यहाँ से हम लोग एंट्री करेगा। कोई लोग निकलने वाला लोग निकल रहा है, जाने वाला लोग जा रहा है, क्योंकि आज लास्ट है इसलिए सब लोग घूम रहे हैं इधर से उधर करके। दिखाई दे रहे दे रहे तो गाइस, अभी हम लोग ग्राउंड में पहुंचे, अभी जाएंगे। चलो गाइस पहुंच गया हम लोग फाइनली। और यहाँ में छोटा स्टॉल लोग है, मोमो चाउमीन वगैरह। और यहाँ में भी बहुत सारा है। ख़त्म हो गया तो आई थिंक यहाँ का न्योकुम जो ख़त्म हो गया, पर भी हम लोग ऐसे जाके देखिएगा क्या हो रहा है। स्टॉल वगैरह लगा हुआ है, तो उसमें थोड़ा सा विजिट करेगा क्या क्या हो रहा है। और गाड़ी बहुत सारा है, आप लोगों को हमने देखा। वाह, गाड़ी इतना ज़्यादा गाड़ी है, लेकिन प्रोग्राम ख़त्म। यहाँ में बहुत सारा स्टॉल है। वही तो, यहाँ का बहुत जल्दी ख़त्म हो गया, गाड़ी तो बढ़ती। गाइस 7 बजे में ही ख़त्म हो गया बोला है। सो हम दोनों जस्ट स्टॉल विजिट करके चला जाएगा भैया हम दोनों। तो यहाँ में सिर्फ स्टॉल है और स्टॉल में ही आदमी लोग जो सिर्फ घूम रहे हैं, तो हम दोनों भी ऐसे ही दिख के चला जाएगा भैया हम दोनों। सब सेम है, ज़्यादा कुछ नहीं है। दारू। गाइस रोनो न्योकुम 7 बजे में ही ख़त्म हो गया। सो भैया हम दोनों जस्ट ऐसे घूम के आ गया, स्टॉल ऐसे जस्ट विजिट करके आ गया, कुछ भी नहीं मिला है। सो अभी हम लोग वापस जा रहे हैं घर की ओर। सो डायरेक्ट मिलते हैं घर पे। टाटा बाय बाय, अभी के लिए।